इस लाल बटन को दबाइए और सब्सक्राइब कर दीजिए ओनली फॉर यू चैनल को और दबा दीजिए इस बेल को ताकि हर न्यूज़ पहुंच सके सबसे पहले आप तक। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भारत और आप देख रहे हैं आपका अपना ओनली फॉर यू चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप घर बैठे स्टूडियो जैसी आवाज़ पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप आवाज़ अपने रिकॉर्ड करते हैं, गाना रिकॉर्ड करते हैं या फिर यूट्यूब के वीडियो बनाते हैं, उसमें भी आवाज़ आप रिकॉर्ड करते हैं। ऐसे में दोस्तों, अगर आपकी आवाज़ सही नहीं आई है, धीरे आई है या फिर आवाज़ में नॉइज़ बहुत है, तो भाई ये सब चीज़ें आप कर पाएंगे इस ऐप से। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर आपको एक फैसिलिटी और मिलेगी जिससे आप दो साउंड को मिक्स भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर बिना देर किए मैं एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है लैक्सिस ऑडियो एडिटर। यहाँ पर दोस्तों, मैंने पहले से ही एक साउंड को जो है रिकॉर्ड करके रखा है। अगर आप दोस्तों अगर आपने कहीं पर साउंड अपना रिकॉर्ड करके रखा है तो ऊपर जो ओपन का बटन है, आप इसे प्रेस करके वो साउंड ऑडियो यहाँ पर ला सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर रेड आपको बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर टैप करके आप अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करके यहाँ से भी डायरेक्टली चीज़ें कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं मैंने क्या रिकॉर्ड किया है। तो यहाँ पर मैं सिंपली प्ले का बटन दबा देता हूँ ताकि आपको पता चले कि यहाँ पर कैसी आवाज़ है और किस तरह का इसमें साउंड है। हेलो हेलो हेलो, ये एक डेमो है, ये एक डेमो है, ये एक डेमो है। ठीक है, तो यहाँ पर देखा दोस्तों आपने कि यहाँ पर सिंपली मैंने बोला है कि ये एक डेमो है। तो अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसमें आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें आप कौन कौन सी चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो दोस्तों पहला जो ऑप्शन है इंपोर्ट और मिक्स, यहाँ पर सिंपली आप दो साउंड को मिक्स कर पाएंगे। यहाँ पर मेरा जो मेन मुद्दा है वो है इफेक्ट्स का। ठीक है, जब हम इफेक्ट्स पे जाएंगे दोस्तों, जब आप नॉर्मलाइज करेंगे, तो चलिए सबसे पहले मैं नॉर्मलाइज कर देता हूँ। नॉर्मलाइज करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी जो आवाज़ है वो कुछ हद तक इसने अपने आप ही क्लियर कर दी है और साथ ही साथ साउंड को इसने थोड़ा सा बढ़ा दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये था इसका पहला इफेक्ट। दूसरा इफेक्ट दोस्तों, अगर मैं बात करूँ रिवर्स, अगर मैं रिवर्स अप्लाई कर देता हूँ भाइयों, तो मैंने जो भी बोला है उसका रिवर्स आएगा साउंड। मतलब कि आपने देखा कि यहाँ पर भाई ये रिवर्स में बोल रहा है जिसका कोई मतलब नहीं, अरबी भाषा जैसा आपको लगेगा। तो यहाँ पर सिंपली आप जो है अंडू भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर जैसा वो ट्रैक था वैसा हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर इफेक्ट्स में और कौन सी इफेक्ट मिलती है, चेंज पिच, जहाँ पर आप जो है अपनी आवाज़ को मोटी पतली कर सकते हैं। स्पीड मतलब कि आप तेज़ी से बुलाना चाहते हैं या धीरे बुलाना चाहते हैं तो भी वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं चेंज स्पीड में, यहाँ पर आप इस तरह से कोई भी सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से और उसके बाद प्ले करके सुन भी सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर डायरेक्टली प्ले का ऑप्शन मिलता है, अब ये देखा आपने कि किस तरह से बोल रहा था, फिर से प्ले करता हूं। हेलो, ये एक डेमो है, ये एक डेमो है, ये एक डेमो। मीन्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप आवाज़ को जैसा भी करना चाहे कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर सबसे मेन जो चीज़ है, काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती है, वो है नॉइज़ रिडक्शन में। ठीक है, नॉइज़ रिडक्शन में दोस्तों यहाँ पर बेस्ट सेटिंग आपको दी गई है। अगर आप अपनी कुछ सेटिंग करना चाहते हैं, घटाना बढ़ाना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ से स्क्रॉल करके बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ प्ले का ऑप्शन दिया है, तो आप यहाँ से प्ले करके देख सकते हैं कि भाई आपको क्लियर आ रही है या फिर आवाज़ नहीं आ रही है। फिलहाल मैं कैंसिल करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ट्रिम कर सकते हैं, मतलब कि कुछ पोर्शन अगर आप काटना चाहते हैं काट सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर शेयर का ऑप्शन दिया है, आप कुछ अपनी कॉमेडी आवाज़ बना लें और उसको भी आप जो है शेयर कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर कुछ आपको दिखा दूँ। चेंज पिच में अगर मैं बात करूँ, ये अगर मैं अभी प्ले करता हूँ, ये एक डेमो। तो आप जो है किसी भी तरह की यहाँ पर आवाज़ जो है करके कर सकते हैं। यहाँ पर डायरेक्टली आप सेव कर सकते हैं। तो भाई ये था ऑडियो एडिटर लैक्सिस, जहाँ पर दोस्तों आप अपने साउंड को बहुत ही बेहतरीन बना सकते हैं। तो भाइयों, अगर आपको हमारे चैनल के वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए एंड हाँ, इसे अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। मैं इसी तरह से इंपॉर्टेंट वीडियोस लाता रहूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय बाय।